आपको साउंड इफेक्ट्स चाहिए वीडियोस में यूज करने के लिए। ओए रुक, ओए चलो आपको रास्ते में टिप्स बता देता हूँ। आपको साउंड इफेक्ट्स चाहिए वीडियोस में यूज करने के लिए, लेकिन अभी साउंड इफेक्ट्स को ढूंढने की जरूरत ही नहीं है। सच में? रुक जा भाई, यार साउंड इफेक्ट कैसे मिलेंगे? इस वेबसाइट में स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच पे क्लिक कर दो, क्रिएट ऑडियो और ऐड साउंड इफेक्ट। अब जो भी चीज का साउंड इफेक्ट चाहिए वो यहाँ पर लिख दो और जनरेट। ये एआई का यूज करके हमारे लिए साउंड इफेक्ट्स बना देता है। इस वेबसाइट का लिंक मेरे ब्रॉडकास्ट चैनल और टेलीग्राम चैनल में दोनों में मिल जाएगा। सॉरी भाई, ये लो आपका फोन, बढ़िया सिखा रहे हो यार। आपसे चोरी करना बंद कर दो। हाँ जी। आओ भाई वीडियो शूट करें। फोन मिल गया।